ए व्हाट्सअप गाइज, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज है 22 जुलाई एंड टाइम हो रखा है 10:30 PM। करीब 11 बजे के करीब मैं आज तो उठ ही गया था, बट फिर भी मैं सो गया। यानी मैं 9 बजे तो उठा, फिर वीडियो वगैरह को एडिटिंग करके फिर से सो गया। अभी जस्ट शूट कर उसको अपलोड में लगा रहा हूँ एंड अभी तो मे भी वो पब्लिश हो ही गया होगा। जब मैं उठा तो कल की तरह आज वेदर बिल्कुल मस्त था, अच्छी खासी बारिश हुई थी, तो इसके वजह से मैं भी और थोड़ा ज़्यादा सो गया क्योंकि कल थोड़ा लेट नाइट तक काम कर रहा था। फिर भी मेरा वीडियो एडिटिंग कंप्लीट नहीं हो पाया क्योंकि वीडियो एडिटिंग तो कल की ही नहीं भाई, कुछ और काम में बिजी हो गया था। सुबह उठकर उसको एडिटिंग करके अपलोड में लगाया। तो इस वाली ब्लॉग तो मैंने ऑलरेडी पब्लिश कर लिया है, आप जाकर उसको चेकआउट कर सकते हो। बट हाँ, कल थोड़ा बहुत गेमिंग भी किया, कल कुछ वार वगैरह था COC में। एंड PC गेमिंग तो कल मैंने नहीं किया क्योंकि और थोड़ा काम था। एंड गोरिल्ला पोर्ट वगैरह को भी चेकआउट करना था। वो भाई सही है भाई, उसको मैंने चेकआउट किया भाई, मस्त था। यानी ब्लॉगिंग के लिए अगर आप बिगनर हो, आपके लिए वो बेस्ट गोरिल्ला पोर्ट होने वाली है क्योंकि वो वाटर प्रूफ है एंड उसका प्राइस 499 है, तो उसके अंदर आपके लिए वो बेस्ट चॉइस है भाई। उससे और भाई बेस्ट हो ही नहीं सकता क्योंकि वो DSLR सपोर्ट करता है, मोबाइल सपोर्ट करता है, GoPro वगैरह भी सपोर्ट करता है, तब उसको लेकर कहीं पर भी जा सकते हो। और उसका प्राइस के हिसाब से भाई वो क्वालिटी इसका बेस्ट है भाई। मैं क्या ही बताऊँ भाई, इसका क्वालिटी मैं जब भी देखा ना भाई, मेरे को इतना अच्छा लगा, क्या ही बताऊँ। मेरे पास और एक गल्ला पोर्ट है, देख मैं आपको अभी दिखा दूंगा, देख सकते हो आप, जिस पर मैंने इसको माउंट किया है रिंग लाइट को। तो इससे इसका क्वालिटी और थोड़ा बेहतरीन है भाई क्योंकि वो ज़्यादा फोल्डेबल है, मेरे को थोड़ा सही लगा। हेवी वेट भी ले सकता है, करीब 1.5 kg तो उठा सकता है ना। मेरा DSLR का जो वेट इतना वो नहीं होगा, मैं भी वो करीब 500-600 होगा, उससे भी उतना भी ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि ये मिररलेस कैमरा है भाई जो कि ब्लॉगिंग के लिए, उससे उसके लिए उसका जो वेट वगैरह है थोड़ा डाउन होगा, बस और कुछ नहीं। अभी तो फिलहाल मैं जाऊंगा, ब्रश वगैरह तो मैंने कर लिया है, अभी लॉन्च करूंगा, पहले नहाऊंगा फिर उसके बाद लॉन्च करूंगा, फिर वीडियो वगैरह शूट करूंगा। अभी मैंने वीडियो की शूट भी नहीं किया मेरे टेक चैनल के लिए, फिर आकर उसको शूट करूंगा, फिर उसको एडिट करूंगा, फिर उसके बाद उसको अपलोड में लगाऊंगा। फिर उसके बाद क्या ही बता भाई, सारे के सारे काम निपटा कर फिर उसको पब्लिश करूँगा। YT क्या ही बता, YT का कुछ बोल ही नहीं सकता, कुछ भी कर लेता है भाई। कभी व्यूज डाउन कर लेता है, कभी अर्निंग कट कर लेता है भाई। अर्निंग कट तो नहीं होता भाई, जो $US का टैक्स वगैरह होता है ना, उसके लिए वो ले लेता है भाई, उसको लोग बोलते हैं अर्निंग कट। बट नहीं, इस बार जो टैक्स वगैरह लगाया था इससे ज़्यादा तो नहीं लगा भाई। मेरा तो टैक्स के लिए $0.86 कट हुआ है, ज़्यादा कट नहीं हुआ है भाई। अगर आपने जो टैक्स का जो फॉर्म आया था ना, उसका अगर आप फिलअप नहीं किए होगे तो आपका 30% कटेगा। अगर आपने उसको फिलअप कर ही लिया होगा तो उसके लिए आपको 15% कटेगा। तो भाई मेरा तो उतना नहीं कटा भाई, सही है मेरे लिए। एंड YT चैनल में जो मेरा टेक चैनल है उस पर मेरे को और थोड़ा ज़्यादा काम करना है क्योंकि उसको और थोड़ा ज़्यादा बूस्ट देना है, उस पर थोड़ा काम बहुत अच्छे से करना है भाई। तो उस पर मैं अभी थोड़ा फोकस कर रहा हूँ। सब ब्लॉगिंग चैनल तो इसलिए शुरू कर लिया क्योंकि मेरा मन कर रहा था कि शुरू कर लो, कर ही लिया भाई एक साइड आइटम के लिए। मैंने जब भी कुछ भी बोलेगा आप, मतलब दिल बोलेगा कि कुछ शेयर करने के लिए आपसे, इस वाले चैनल के थ्रू मैं आपके साथ उसको शेयर कर सकता हूँ। सो बस उतना ही यार। मेरे को थोड़ा अजीब सा लग रहा है क्योंकि मैं अभी तक नहाया नहीं एंड 1:30 बज गए एंड मेरे को भी नहाना है, लॉन्च वगैरह करना है, फिर उसके लिए वीडियो वगैरह भी एडिटिंग करनी है। इसके लिए मेरे को थोड़ा अजीब सा लग रहा है। फिलहाल मैं अभी चलता हूँ, नहा धोकर फ्रेश होकर वीडियो वगैरह एडिटिंग कर लेता हूँ, फिर आकर आपसे बात करूँगा, फिर वो वाली वीडियो एडिटिंग करूँगा। हाँ, आज मैं भी जो हमारा जो YT का जो पेमेंट वगैरह है वो रिलीज हो गया होगा, तो उसके बारे में आकर आपसे बातें करूँगा। फिलहाल अब के लिए इतना ही, मैं चलता हूँ, पहले नहा धोकर फ्रेश हो जाता हूँ क्योंकि अगर थोड़ा सा ज़्यादा लेट हो जाएगा मैं मेरा टेक चैनल के लिए वीडियो वगैरह अपलोड नहीं कर पाऊँगा, उसके लिए एडिट नहीं कर पाऊँगा। करीब 2 बज जाएगा, तो उसके लिए शूट करने के लिए मेरे को 1 घंटा लग जाएगा एंड टाइम ही निकल जाएगा भाई, पता ही नहीं चलता टाइम कब तक निकल जाता है। तो बस फिलहाल अभी के लिए मैं चलता हूँ, नहा धोकर फ्रेश होकर आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए आप इधर रहिए। सो अब मेरा वीडियो शूट हो चुका है, अब मेरे को उसको एडिटिंग करनी है। उससे पहले मैं थोड़ा कॉफ़ी वगैरह पी लूँगा, थोड़ा सा फ्रेश हो जाऊँगा, फिर उसके बाद वो वाली वीडियो को मैं एडिट करूँगा। एडिट करने के बाद उसको अपलोड करूँगा अपने टेक चैनल के ऊपर। तो उसके लिए जो वीडियो वगैरह था, बोया MM1 माइक जो मैंने परचेस किया था, उसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो है। तो उसके बारे में इस जो चैनल पर मैंने आपको नहीं बताया था, मैंने सोचा उसको टेक चैनल पर अपलोड कर लो। अगर आपको वो वाली वीडियो चाहिए तो आप जाकर मेरे टेक चैनल को चेकआउट कर सकते हो एंड उस वाले चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उधर जाकर उसका चेकआउट कर सकते हो। तो फिलहाल चलते हैं, कॉफ़ी वगैरह पी लेते हैं सबसे पहले। एंड क्या करें भाई, बारिश, क्या ही बताओ भाई, वेदर बिल्कुल मस्त है भाई, क्या ही बताओ। इतना अच्छा वेदर है ना, उसके साथ साथ कॉफ़ी के साथ पकौड़ा सबसे बेस्ट है भाई। तो पकौड़ा तो फिलहाल मैं अभी नहीं खाने वाला, अभी थोड़ा सा कॉफ़ी पी लूँगा, फिर उसके बाद मेरे को वीडियो वगैरह एडिटिंग करनी है। तो फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे रूम से, विंडोज से आप देख सकते हो बाहर का व्यू कैसी है। तो मैं तो फिलहाल कैमरा को रोटेट नहीं कर सकता, नहीं कर लूँगा, रोटेट करके शॉट ले लूँगा, फिर आपको दिखा दूँगा। तो पहले आप देख सकते हो
कुछ इस तरह सा नज़रिया है। एंड उसको मैं अभी उसको शूट करके एक अच्छे से मैं आपको अपलोड करके दिखा दूँगा, ठीक है। तो फिलहाल चलते हैं, कॉफ़ी वगैरह पीते हैं, फिर उसको दो वाली वीडियो को एडिटिंग करते हैं, फिर उसको अपलोड करते हैं। काफ़ी सारा काम अभी पेंडिंग है, तो उस सब पहले मैं उसको निपटाऊँ, फिर उसके बाद आपसे मिलता हूँ। तब तक के लिए भाई आप इधर रहिए, खुश रहिए। चलते हैं फिलहाल एडिटिंग करने के लिए। सो अब मेरा मैक्सिमम काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो ही चुका है एंड रात की 1 बज गई है। तो फिलहाल अब मेरे को जाना है सोने के लिए, क्योंकि आज रात को तो बहुत ही ज़्यादा काम कर लिया। कल मेरे को अमेजन पर एक अकाउंट क्रिएट करनी है, क्योंकि मेरे पिछले वाले अकाउंट तो बैन हो गई है। देखते हैं भाई, वो वाले अकाउंट क्रिएट करते हैं। फिर इस वाले जो वीडियो है मैं इसको कल सुबह ही एडिट करूँगा, आज यूजुअल जैसे मैं हर रोज सुबह ही वीडियो एडिट करके उसको अपलोड करता हूँ। तो इस वाले जो ब्लॉग है मैं कल सुबह ही उसको एडिट करूँगा, एडिट करने के बाद उसको अपलोड कर लूँगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही, ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नींद नहीं आ रही है एंड वेदर मस्त है भाई। अभी भी बारिश हो रही है, क्या ही बताओ भाई, रात को तो मस्त वाली सोना सोऊंगा आज। हाँ, काफ़ी दिन हो गया वैलोरेंट वगैरह मैंने नहीं खेला है, तो सोच रहा हूँ कल मैं भी वैलोरेंट वगैरह खेल लूँ। एंड अभी वेदर वगैरह सही हो रही है तो अच्छा खासा एंजॉय करेंगे। और क्या, बाहर तो अभी नहीं जा सकते, बस थोड़ा बहुत टाइम मिले, कोविड वगैरह सब और थोड़ा बेटर हो जाए सिचुएशन वगैरह, बाहर जाएंगे घूमने के लिए, तो भी वही वाला ब्लॉग वगैरह मैं उधर शूट करूँगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बस खुश रहिए, टेक केयर, बाय बाय, सी यू टुमारो।